आज वर्कशॉप में आई है महिंद्रा की स्कॉर्पियो गाड़ी। इस गाड़ी की लेफ्ट साइड की चारों क्लाइडिंग पेंट होगी। इसमें लेफ्ट साइड की फ्रंट डोर क्लाइडिंग न्यू लगेगी, तो क्लाइडिंग को फिटिंग करके ही एक साथ पेंट होगी। तो गाड़ी को अभी रेडी किया जाता है, फिर रेडी कर पेंट बूथ में लगाया गया, फिर पूरी गाड़ी को मास्किंग कर पेंट फाइनल किया जाता है। पेंट हो जाने के बाद गाड़ी की एक साइड की क्लाइडिंग पूरी शाइनिंग कर रही थी। कल जो एक स्कॉर्पियो गाड़ी लेफ्ट साइड से पूरी डैमेज गाड़ी आई थी, आज उस गाड़ी का अप्रूवल मिल गया है। अप्रूवल मिलने के साथ गाड़ी में काम स्टार्ट हो गई है। पार्ट्स भी हमारे पास अवेलेबल थी, तो पार्ट्स को अभी पेंट में दे दी गई है। कल इस गाड़ी की फिटिंग वर्क भी स्टार्ट हो जाएगी। इसी तरह की डेली ब्लॉग देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। राधे राधे।